जुमा के दिन अक्सर ये देखा जाता है मस्जिदें भरी रहती हैं, फिर भी सो करके उठ करके अभी गुस्ल करके आए नवाब साहब और सबकी सफ़े चीरते चीरते आगे आ रहे हैं और पहली सफ का सवाब चाहिए जब खुतबा हो रहा हो। उनको पता ही नहीं है गर्दनें चीर करके पहली सफ में आने वाले के लिए मेरे आका ने क्या फरमाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो इस तरह गर्दनें फलान फलान करके मस्जिद में आगे आता है, कल क़यामत के दिन वो इसी तरह उछलते उछलते दोज़ख में जाएगा। ये इतनी बड़ी वही